हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक नई वीडियो लेके आया हूँ। ये अपाची का टीआर है 160। इसका पिछला टायर खराब है। चलिए किस तरीके से ट्यूबलेस टायर फिट होता है ये चीज़ बताते हैं। 22 में अगर रिंग है, पहले इसका मेन ढीला करेंगे। मेन ढीला हो गया है। इधर अब इसका एक्सल निकालेंगे। एक्सल निकल चुका है। ये 14 नंबर का टाना नट है, इसको भी खोलेंगे। नीचे वाला टाना नट खुल गया है। चक्का को बाहर निकालेंगे। चक्का भी निकल गया है। पहले खोलेंगे टायर का। एक तरफ का टूट गया, दूसरा तरफ का तोड़ने जा रहे हैं। दोनों तरफ का भी टूट गया। लीवर से टायर को खोलेंगे। धीरे धीरे खोलेंगे। बिल्कुल आसानी से खोलेंगे। लीवर से बिल्कुल आसानी से खुलेगा। ऊपर वाला टायर खुल गया। अब नीचे वाला खोलेंगे। लीवर को अच्छे से फंसा लेंगे और हैमर से ठोकेंगे। आसानी से निकल जाएगा। ये सीएट कंपनी का टायर है, जूम X3। और टायर का साइज है 110 80 17। इसका पहले फीता काटेंगे। जब भी फिट करेंगे तो एरो को देख के उल्टा सीधा। चलिए टायर को फिट करते हैं। बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे। नीचे वाला बैठ गया, अब ऊपर वाला बैठाते हैं लीवर से। बिल्कुल आसानी से बैठाएंगे। टायर फिट हो गया है। अब टायर में हम हवा डालेंगे। इसमें 35.63 डाले हैं। चलिए अब टायर को फिट करते हैं। पहले ड्राम को बैठाएंगे अच्छे से। अब आसानी से टायर बैठ गया है। एक्सल को लगाएंगे। ये जो बूस है, बूस को भी लगा लेंगे। धीरे धीरे करके ठोकेंगे। एक्सल आ गया है। ये 14 नंबर का जो ताना खोले थे, पहले इसको फंसा लेंगे। कसेंगे। इसको पूरा टाइट कर लेंगे अच्छे से। नीचे वाला ताना नट टाइट हो गया है। ये जो 22 नंबर का नट खोले थे, मेन नट का, उसको टाइट करते हैं। हो गया, 1 मिनट हो गया। ये 22 नंबर का रिंग है, इसका फाइनल टाइट करेंगे। टाइट हो गया अच्छे से। पूरा फाइनल टाइट हो गया। अब चलो ट्यूबलेस टायर अच्छे से फिट हो गया है।